जय साई राम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग। आने वाले नए साल की आप सबको बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। आप लोग स्वस्थ रहिए, तंदुरुस्त रहिए, यही मनोकामना है हमारी और यही प्रार्थना है। बाबा की किचन में आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको सर्दी से बचने का नुस्खा बताऊंगी, जो ये हमारी नानी दादियों के सदियों से चलता आ रहा है। देखिए फ्रेंड्स, ये है सरसों का तेल और ये मैंने इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। ये है मेथी दाना और अजवाइन और लहसुन और 10 से 12 लौंग। इन सब का मैं आपको तेल तैयार करूँगी सरसों के तेल में, जो इस सर्दियों में जो खांसी जुकाम, जो छाती में कफ जम जाता है, उसके लिए ये रामबाण इलाज है। ये मैंने एक बर्तन लिया और इसमें मैंने ये सरसों का तेल डाला। इसे आप ज़्यादा की क्वांटिटी में बना के रख सकते हैं, शीश जार में भर के शीशी में। ये बच्चे हो, बड़े हो, बूढ़े हो, जो भी हो, उनके तलवों में, उनके सीने में रात को लगा के सो जाए। ये बहुत अच्छा है, ठंड से बचाता है। सिर में दर्द हो तो सिर पे भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है, फ़ायदा ही है ये। अब इसमें हम ये सारी चीज़ें डालेंगे। हमें लहसुन को छीलना नहीं है, बस हल्का सा कूट देना है। बस कुछ इस तरह से हल्के से कूट देना है थोड़ा सा, और इसे इन सारी चीज़ों को अच्छे से लाल होने तक पकाना है, बहुत अच्छे से। फिर ठंडा हो जाए तो आप इन सबको देखिए, अच्छे से पक जाए ये बहुत अच्छे से, बहुत ही अच्छे से। इसे धीमी आंच पे पका लीजिए थोड़ी देर, 2-4 मिनट। लहसुन लाल हो जाएगा, बहुत काला नहीं करना है आपको, हल्का लाल हो जाए। फिर इसे थोड़ा ठंडा करके कोई भी कांच की जार में छान के रख सकते हैं आप। छोटे से छोटे बच्चे को भी आप ये लगा लें, उसको ठंड नहीं लगेगी, ना कभी उसकी छाती जमेगी। देखिए फ्रेंड, हमारा तेल तैयार हो गया और मैंने इसे एक जार में रख लिया है ठंडा करके। अब ये तेल जच्चा बच्चा के भी बहुत काम आता है, तो आप लोग ऐसे करके रख लीजिए। बहुत रामबाण इलाज है, सर्दियों से बचाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स। आने वाला साल आप लोगों के लिए ढेर सारी खुशियाँ लेके आए। विश यू वेरी हैप्पी न्यू ईयर फ्रेंड्स। बाय बाय।